बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं रुस्तम नज़ीर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाक फूड। दोस्तों आज एक नई रेसिपी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज हम बनाएंगे चिकन स्प्रिंगल्स मैक्रोनीज़। इसको बनाने का तरीका, इसमें कौन कौन से ड्राई मसाले ऐड करने हैं, सारी चीज़ें, सारे सीक्रेट्स आपसे शेयर करता हूँ। तो चलें वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों 2 लीटर हमने पानी लिया है, उसमें जो है ना मैं 2 कप जो है ना मैक्रोनीज़ के डाल दूँगा। एक टेबलस्पून दोस्तों इसमें ऑयल डाल देंगे। 1 टीस्पून इसमें नमक ऐड कर देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अच्छी तरह इसको अब मिक्स कर देंगे, ऑयल को और नमक को मैक्रोनीज़ में। दोस्तों अब इसको ऊपर से 15 मिनट के लिए कवर कर देंगे और जब तक हमारी मैक्रोनीज़ कुक होती हैं उतनी देर में हम अपना चिकन जो है ना वो रेडी कर लेते हैं। जनाब पैन को हमने रख दिया चूल्हे पे और अब इसमें डाल देंगे 1/4 कप जो है ना कुकिंग ऑयल। अब चिकन को जो है ना इसमें ऐड कर देंगे। तो इसको चिकन को तब तक पकाएंगे जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता। दोस्तों इसका कलर चेंज होना शुरू हो गया। अब इसमें जो है ना 1 टेबलस्पून हम डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट। अब इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। दोस्तों अब इसमें 1 टीस्पून नमक ऐड करेंगे और 1 टीस्पून ही जो है इसमें ना लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। अब इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह। दोस्तों अब इसमें 1/4 कप जो है ना पानी ऐड कर देंगे। तो जनाब अब इसको 4 से 5 मिनट के लिए ऊपर से कवर कर देंगे और फ्लेम कर देंगे लो, ताकि ये अच्छी तरह जो है ना गल जाए। तो दोस्तों चिकन हमारा रेडी हो गया। अब चिकन को करते हैं साइड पे। तो दोस्तों मैक्रोनी हमारी तैयार हो गई हैं, अब इसको इसमें डाल देंगे। तो चिकन भी अब इसमें मिक्स कर देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों 1/2 टीस्पून डालेंगे इसमें काली मिर्च। 1 टेबलस्पून डालेंगे इसमें चिली सॉस। 1 टेबलस्पून डाल देंगे इसमें सोया सॉस। दोस्तों चिली सॉस अगर आप स्पाइसी बनाना चाहते हैं तो चिली सॉस इसमें ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। 1 टेबलस्पून इसमें डाल देंगे लेमन का जूस। 1/2 टीस्पून इसमें नमक ऐड कर देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों 1/4 कप इसमें डालेंगे टमाटो केचप और जनाब 1/4 कप इसमें मेयोनीज डाल देंगे। तो दोस्तों अब इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी अच्छी जो है ना इसकी खुशबू आ रही है, सॉसें जो हमने इसमें डाली हैं। तो जो दोस्त चैनल पे नए हैं उनसे गुजारिश है चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैं अच्छी रेसिपीज़ की वीडियो अपलोड करता रहता हूं, तो साथ बेल आइकॉन को भी ज़रूर प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो को जो है ना नोटिफिकेशन आपको पहले से मिल जाए। दोस्तों रेसिपी हमारी रेडी है, इसे अब डिश आउट कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों चिकन स्प्रिंगल मैक्रोनीज़ तैयार हैं। अब इसके ऊपर हरे प्याज की हल्की सी गार्निश कर देते हैं। दोस्तों ये हमारी चिकन स्प्रिंगल मैक्रोनीज़ की फाइनल लुक। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।